આપણે આપણા બાળકો સારા સંસ્કાર પ્રાપ્ત કરે એવું શિક્ષણ અપાવીએ છીએ. લોકો માને છે કે સારા સંસ્કાર એટલે બાળકો પોતાની રોજીરોટી આવાસ નિવાસના પ્રશ્નો હલ કરી લે. ઈશ્વર તરફ તો કોઈનું ધ્યાન જ નથી. કેટલાકની પાસે તો એટલી બધી સમૃદ્ધિ છે કે પ્રભુને પોકારવાની જરૂર જ સમજતા નથી. પરંતુ આ બધું માત્ર ભૌતિક છે. આવી સ્થિતિમાં ઈશ્વરની ઓળખાણ જ એકમાત્ર આધાર છે, અને એ આધાર તમને યથાર્થ ગીતાની આ કેસેટોમાંથી પ્રાપ્ત થશે. ઓમ શ્રી પરમાત્મને નમઃ. યથાર્થ ગીતા, શ્રીમદ ભગવદ્ ગીતા, અધ્યાય 10. આગલા અધ્યાયમાં યોગેશ્વર શ્રી કૃષ્ણએ ગુપ્ત રાજવિદ્યાનું નિરૂપણ કર્યું, જે ખરેખર કલ્યાણકારી છે. 10મા અધ્યાયમાં એમનું કહેવું છે કે મહાબાહુ અર્જુન, મારા પરમ રહસ્યયુક્ત વચનને ધ્યાનથી સાંભળ. અહીં એને ફરીવાર કહેવાની શી જરૂર છે? વસ્તુત સાધકને એની પૂર્તિ પર્યંત જોખમ રહે છે. જેમ જેમ તે એ સ્વરૂપમાં ઢળતો જાય છે, પ્રકૃતિના આવરણ સૂક્ષ્મ થતા જાય છે, નવા નવા દ્રશ્યો આવે છે. એની જાણકારી મહાપુરુષ જ આપતા રહે છે, સાધક એ જાણતો નથી. જો મહાપુરુષ માર્ગદર્શન આપવાનું બંધ કરી દે તો સાધક સ્વરૂપની ઉપલબ્ધિથી વંચિત રહી જશે. જ્યાં સુધી તે એ સ્વરૂપથી દૂર છે, ત્યાં સુધી એ નક્કી છે કે પ્રકૃતિનું કોઈ ને કોઈ આવરણ આવતું રહે, લપસવાની લથડવાની પણ સંભાવના રહે છે. અર્જુન શરણાગત શિષ્ય છે. એણે કહ્યું હતું કે શિષ્યસ્તેહમ શાધિમામ ત્વામ પ્રપન્નમ. ભગવાન, હું આપનો શિષ્ય છું, આપના શરણમાં છું, મને સંભાળો. આમ એના હિતની ઈચ્છાથી યોગેશ્વર શ્રી કૃષ્ણ ફરી બોલ્યા, શ્રી ભગવાન ઉવાચ. ભૂય એવ મહાબાહો શૃણુ મે પરમં વચઃ યત્તેહં પ્રિયમાણાય વક્ષ્યામિ હિતકામ્યયા. મહાબાહુ અર્જુન, મારા પરમ પ્રભાવયુક્ત વચનોને ફરીવાર સાંભળ, જે હું અતિશય પ્રેમ રાખનારા તારા હિતની ભાવનાથી કહું છું. નમે વિદુઃ સુરગણાઃ પ્રભવમ નમઃર્ષયઃ અહમાદિર્હિ દેવાનાં મહર્ષીણાં ચ સર્વશઃ. અર્જુન, મારી ઉત્પત્તિને ન તો દેવતાઓ જાણે છે, ન મહર્ષિઓ જાણે છે. શ્રી કૃષ્ણએ કહ્યું હતું, જન્મ કર્મ ચ મે દિવ્યમ. મારો જન્મ અને કર્મ અલૌકિક છે, જે આ ચર્મચક્ષુઓથી જોઈ શકાતા નથી. એટલા માટે મારા એ પ્રાગટ્યને દેવ અને મહર્ષિના સ્તર સુધી પહોંચેલા લોકો પણ જાણતા નથી. હું બધા પ્રકારના દેવો અને મહર્ષિઓનું આદિ કારણ છું. યો મામજમનાદિં ચ વેત્તિ લોકમહેશ્વરમ અસમૂઢઃ સમર્ત્યેષુ સર્વ પાપૈ પ્રમુચ્યતે. જે મને જન્મ મૃત્યુથી રહિત, આદિ અંતથી રહિત બધા જ લોકના મહાન ઈશ્વરને સાક્ષાત્કાર સહિત જાણી લે છે, એ પુરુષ મર્ત્ય મનુષ્યોમાં જ્ઞાની છે. આથી અજ, અનાદિ
અને સર્વલોક મહેશ્વરને સારી રીતે જાણવા એ જ જ્ઞાન છે, અને એવું જાણનારો સંપૂર્ણ પાપમાંથી મુક્ત થઈ જાય છે, તેને પુનર્જન્મ ધારણ કરવો પડતો નથી। શ્રી કૃષ્ણ કહે છે કે આ પ્રાપ્તિ પણ મારી જ દેન છે। બુદ્ધિર્જ્ઞાનમસંમોહઃ क्षमा सत्यं दमः शमः सुखं दुःखं भवो भावो भयं च भयमेव च। अर्जुन, निश्चयात्मक बुद्धि, साक्षात्कार सहित जानकारी, लक्ष्म विवेकपूर्वक प्रवृत्ति, क्षमा, शाश्वत सत्य, ઇન્દ્રિયોનું દમન, મનનું શમન, અંતઃકરણની પ્રસન્નતા, ચિંતન માર્ગના કષ્ટો, પરમાત્માની જાગૃતિ સ્વરૂપની પ્રાપ્તિમાં સર્વસ્વનો વિલય, ઇષ્ટ પ્રત્યે આધિપત્યાત્મક ભય અને પ્રકૃતિથી નિર્ભયતા તથા અહિંસા, સમતા, તુષ્ટિ, તપોદાનમ, યશો, યશ भवन्ति भावा भूताना मत्त एव पृथग्विधाः। अहिंसा अर्थात पोताना आत्माने अधोगतिमां न पहोंचाडवानुं आचरण, समता जेमां विषमता न होय, संतोष मन सहित इंद्रियोने लक्ष्यने अनुरूप तपाववी, दान એટલે કે સર્વસ્વનું સમર્પણ, ભગવત પથમાં માન અપમાનની સહનશીલતા, આ રીતે પ્રાણી માત્રના ઉપરયુક્ત ભાવ મારા થકી જ થાય છે। આ બધા જ ભાવ દૈવી ચિંતન પદ્ધતિના લક્ષણ છે, એનો અભાવ જ આસુરી સંપત્તિ છે। महर्षयः सप्त पूर्वे चत्वारो मनवस्तथा मद्भावा मानसा जाता येषां लोक इमाः प्रजा। सप्तर्षि एटले के योगनी सात क्रमिक भूमिकाओ, शुभेच्छा, સુવિચારણા, તનુમાનસા, સત્વાત્પત્તિ, અસંસક્તિ, પદાર્થભાવના અને તુર્યગા, તથા એમને અનુરૂપ અંતઃકરણ ચતુષ્ચય, મન, બુદ્ધિ, ચિત્ત અને અહંકાર, અને એને અનુરૂપ મન જે મારામાં ભાવવાળું છે, એ બધા મારા જ સંકલ્પથી ઉત્પન્ન થાય છે। આ સંસારમાં આ સંપૂર્ણ દૈવી સંપત્તિ એમની જ પ્રજા છે, કારણ કે સાત ભૂમિકાઓના સંચારમાં દૈવી સંપત્તિ જ છે, અન્ય નહીં। એતાં વિભૂતિં યોગં ચ મમયો વેત્તિ તત્વતઃ સો વિકંપેન યોગેન યુજ્યતે નાત્ર સંશય। જે પુરુષ યોગની અને મારી ઉપરયુક્ત વિભૂતિઓને સાક્ષાત્કારની સાથે જાણે છે, તે સ્થિર ધ્યાન યોગ દ્વારા મારામાં એકરૂપ બને છે, એમાં કોઈ શંકા નથી। જે પ્રમાણે પવન વાતો ન હોય એવી જગ્યામાં દીવાની જ્યોત સીધી જતી હોય છે, એમાં કંપન નથી હોતું, યોગીના જીતાયેલા ચિત્તની આ પરિભાષા છે। પ્રસ્તુત શ્લોકમાં અવિકંપેન આ શબ્દ આ જ આશયની તરફ નિર્દેશ કરે છે। અહં સર્વસ્ય પ્રભવો મત્ત સર્વં પ્રવર્તતે ઇતિ મત્વા ભજંતે મા
बहुधा भाव समन्विता। संपूर्ण जगत की उत्पत्ति नु कारण हूँ छु, मारा थकीज संपूर्ण जगत कार्यरत थाय छे, एम मानीने श्रद्धा ने भक्ति थी युक्त विवेकी जन मारू सतत भजन करे छे। आनु तात्पर्य ए छे के योगी द्वारा मारा अनुरूप जे प्रवृत्ति थाय छे ते हूँ ज करू छु, ए मारो ज प्रसाद छे। ते केवी रीते आ विषे पाछळ अनेक जग्याए दर्शाववामां आव्यु छे। तेओ सतत भजन केवी रीते करे छे ए अंगे भगवान कहे छे, मच्चित्ता मदगत प्राणा बोधयन्तः परस्परं कथयन्तश्च मां नित्यं तुष्यन्ति च रमन्ति च। बीजा कशामां मन न परोवता निरंतर मारामां ज चित्त लगाडनारा, मारामां ज प्राण लगाडनारा हमेशा मारी प्रक्रियानो बोध करे छे, मारा गुणगान गाता गाता संतोष प्राप्त करे छे तथा निरंतर मारामां ज मग्न रहे छे। तेषां सतत युक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकम् ददामि बुद्धियोगं तं येन मामुपयान्ति ते। सतत मारा ध्यान मां लागेला तथा प्रेम पूर्वक मने भजनारा ए भक्तोने हूँ ए बुद्धियोग अर्थात योग मां प्रवेशवानी बुद्धि आपू छूं, तेनाथी तेवो मने प्राप्त थाय छे। एटले के योगीनी जागृति ए ईश्वरनी देण छे। ए अव्यक्त पुरुष महापुरुष योगमां प्रवेश अपावनारी बुद्धि केवी रीते आपे छे। तेषामेवानुकम्पार्थम् अहमज्ञानजं तमः नाशयाम्यात्मभावस्थो ज्ञानदीपेन भास्वता। इमना पर संपूर्ण अनुग्रह करवा माटे हूँ इमना आत्मा थी अभिन्न रहीने रथी बनीने अज्ञान थी उत्पन्न थयेल अंधकार ने ज्ञान रूपी दीपक प्रगटावी दूर करू छू। वस्तुत कोई स्थित प्रज्ञ योगी द्वारा ज्यां सुधी परमात्मा तमारा आत्मा माथी जागृत थईने ए पळे पळे संचालन न करे, रोकटोक न करे अने प्रकृतिना द्वंद्व माथी बहार काढीने स्वयं आगळ न आवे त्यां सुधी वास्तवमां यथार्थ भजननो आरंभ थतो नथी। आम तो भगवान बधेथी बोले छे पण शरूआतमां ते स्वरूपस्थ महापुरुष द्वारा ज बोले छे। आवो कोई महापुरुष तमने प्राप्त न होय त्यां सुधी परमात्मा आपने स्पष्ट जणाशे नहीं। इष्ट सद्गुरु अथवा परमात्मानु रथी थवू आ सौ एक ज वात छे। साधकनो आत्मा जागृत थई गया पछी एनो निर्देश चार प्रकारे मळे छे। पहला स्थूल सुरा संबंधी अनुभव थाय छे। तमे चिंतनमां बैठा छो, तमारू मन क्यारे लागशे, केटली हद सुधी लागशे, क्यारे मन भागवा मांगे छे अने क्यारे भागी गयुं ए माटे दरेक मिनिटे सेकेंडे ईश्वर शरीर स्पंदनथी संकेत करे छे। अंगोनुं फरकवुं स्थूल सुरा संबंधी अनुभव छे, जे एक क्षणमां बे चार जग्याए एक साथे आवे छे अने तमारा विकृत थवा साथे मिनिटे मिनिटे आवा लागशे। आ संकेत त्यारे ज आवे छे ज्यारे इष्टना स्वरूपने तमे अनन्य भावथी पकड़ो, अन्यथा साधारण जीवोमां संस्कारो अथड़ाता अंगोमां स्पंदन थता रहे छे। इष्टवाळा स्पंदन साथे एने कोई संपर्क नथी। बीजो अनुभव स्वप्न सुरा संबंधी होय छे। साधारण मनुष्य पोतानी वासनाओने लगता स्वप्न जोतो होय छे, परंतु तमे इष्टने पकड़ी लेशो तो आ स्वप्न पण निर्देशमां पलटाई जाय छे।
योगी स्वप्न नहीं जोतो पर थई रहेली घटना जुए छे। उपर्युक्त बन्ने अनुभव प्रारंभिक छे। कोई तत्वस्थित महापुरुषना सानिध्य थी मनमा इमना प्रति श्रद्धा राखवा मात्र थी इमनी आछी पातली सेवा थी पण आत्मा जागृत थई जाय छे। परंतु आ बन्ने थी पण सूक्ष्म बाकीना बे अनुभवो क्रियात्मक छे, जेने क्रियात्मक चालीने ज जोई शकाय छे। त्रीजो अनुभव सुषुप्ति सुरा संबंधी छे। संसार मा सौ सूतेला तो छे ज, बधा मोह रात्रि मा अचेत पड़या छे। रात दिवस जे कई करे छे ए तो स्वप्न छे। अहीं सुषुप्ति नो शुद्ध अर्थ ए छे कि जारे परमात्मा साथे चित्त एवं लीन थई जाए कि सूरत ख्याल एकदम स्थिर थई जाए, शरीर जागतु रहे अने मन सुषुप्त थई जाए। आवी अवस्थामां ते इष्टदेव फरी पोतानो एक संकेत आपशे। योगनी अवस्थाने अनुरूप एक रूपक दृश्य देखाय छे, ते साची दिशा बतावे छे, भूत भविष्यथी जणावे छे। पूज्य महाराज जी कहता रहता कि डॉक्टर जेवी रीते बेभान करवानी दवा आपी योग्य उपचार करी पछी दर्दीने होशमां लावे छे, एवी ज रीते भगवान बतावी दे छे। चौथो अने छेल्लो अनुभव समसूरा संबंधी छे। जेमां तमे ध्यान लगाव्यु हतुं ए परमात्माथी समत्व प्राप्त थई गयुं, ए पछी उठता बेसता हरता फरता सर्वत्र एनी अनुभूति थवा मांडे छे। ए योगी त्रिकाळ ज्ञानी होय छे। आ अनुभव त्रणेय काळथी पर अव्यक्त स्थितिवाळा महापुरुष आत्माथी जागृत थईने अज्ञानथी उत्पन्न अंधकारनो ज्ञानरूपी दीपकथी नाश करे छे। आ विषे अर्जुने प्रश्न कर्यो। अर्जुन उवाच, परम ब्रह्म परम धाम पवित्रम परमं भवान् पुरुषं शाश्वतं दिव्यं आदिदेवमजं विभुं आहुस्त्वाम् ऋषयः सर्वे देवर्षिर्नारदस्तथा असितो देवलो व्यासः स्वयं चैव ब्रवीषि मे। भगवान आप परब्रह्म परमधाम तथा परम पवित्र छो, कारण के आपने तमाम ऋषिगण सनातन दिव्य पुरुष देवोना पण आदिदेव अजन्मा अने सर्वव्यापी कहे छे। परम पुरुष परमधामनो ज पर्याय दिव्य पुरुष अजन्मा वगैरे छे। देवर्षि नारद असित देवल व्यास तथा स्वयं आप पण मने एज कहो छो, अर्थात पहला भूतकाळना महर्षि कहता हवे वर्तमानमां जेमनो संग मळेलो छे ए कहे छे। नारद देवल असित अने व्यासनुं नाम अर्जुने लीधुं जे अर्जुनना समकालीन हता। अर्जुनने ए सत्पुरुषोनो संग प्राप्त हतो। आप पण ए ज कहो छो तेथी सर्वमेतद्रितं मन्ये यन्मां वदसि केशव नहि ते भगवन् व्यक्तिं विदुर्देवान दानवाः। हे केशव, आप मारा माटे जे के कही रहा छो ए बधु हूँ सत्य मानु छु। आपना व्यक्तित्व ने न तो देवता जाने छे न तो दानव पण जाने छे। स्वयमेवात्मनात्मानं वेत्थत्वं पुरुषोत्तम भूतभावन भूतेश देवदेव जगत्पते।
हे भूतों ने उत्पन्न करनारा, हे भूतों ना ईश्वर, हे देवाधिदेव, हे जगतना स्वामी, हे पुरुषोत्तम, स्वयं आप ज आपने जाणो छो, अथवा कोईकना आत्मा में प्रगट थई आप जणावी दो छो, ए जाणे छे। आम आपण खरेखर तो आपना द्वारा ज आपने जाणवानुं थयुं, तेथी वक्तुमर्हस्य शेषेण दिव्यायात्मविभूतयः याभिर्विभूतिभिर्लोकान् इमांस्त्वं व्याप्यतिष्ठसि। आपज आपनी ए दिव्य विभूतियों ने संपूर्णपणे सहज पण बाकी न राखी अने कहवा सक्षम छो। ते विभूतियों द्वारा आप आ बधा लोकोने व्यापीने आप स्थित छो। कथम विद्यामहं योगिन स्वाम सदा परिचिन्तयन् केषु केषु च भावेषु चिन्त्योऽसि भगवन् मया। हे योगी, भगवान श्री कृष्ण एक योगी हता। हे योगी, निरंतर स्मरण करता हूँ आपने केवी रीते जाणू, अने हे भगवान, हूँ कया कया भाव द्वारा आपनु स्मरण करू। विस्तरेणात्मनो योगम विभूतिं च जनार्दन भूय कथय तृप्ते शृण्वतो नास्ति मे मृतम्। हे जनार्दन, आपनी योग शक्ति ने अने योगनी विभूति ने फरीवार विस्तार पूर्वक जणावो। संक्षेप मा तो आ अध्यायना आरंभ मा कयुं छे, फरीवार कहो, कारण के अमृत तत्वनु दर्शन करावनारा आपना वचनों सांभळता हूँ धरातो ज नथी। रामचरित मानस मा गोस्वामी तुलसीदासे कहुं छे, रामचरित जे सुनत अधाई रस विशेष जानाति नह नाही। ज्यां सुधी परम तत्व मा प्रवेश नथी मळी जतो त्यां सुधी एने अमृत तत्व ने जाणवानी पीपासा रहे छे। प्रवेश पहला रस्ता मां ज बहु जाणी लीधुं एवुं विचारीने कोई बेसी पड़े तो एने कश्युं ज नथी जाण्युं। स्पष्ट छे के एना मार्ग मां अवरोध आवे तेम छे, एटला माटे साधके प्राप्ति पर्यंत इष्टना मार्गदर्शन ने पकड़ी राखवुं जोईए अने एने आचरण मां मूकवुं जोईए। अर्जुन ने उक्त जिज्ञासा अंगे योगेश्वर श्री कृष्णए कहूं, श्री भगवान उवाच, हन्तते कथयिष्यामि दिव्यायात्मविभूतयः प्राधान्यतः कुरु श्रेष्ठ नास्त्यन्तो विस्तरस्य मे। कुरुश्रेष्ठ अर्जुन, हवे हूँ मारी दिव्य विभूतियों पैकी मुख्य विभूतियों विषे तने कहीश, कारण के मारी विभूतियों ना विस्तारनो कोई अंत नथी। अहमात्मा गुडाकेश सर्वभूताशय स्थितः अहमादिश्च मध्यंच भूतानामन्त एवच। अर्जुन, हूँ बधाज प्राणियों हृदय में स्थित सौनो आत्मा छू, तथा तमाम प्राणियों आदि मध्य अने अंत पण हूँ छू, अर्थात जन्म मृत्यु अने जीवन पण हूँ छू। आदित्यानामहं विष्णुः ज्योतिषां रविरंशुमान्
मरीचिर्मरुतामस्मि नक्षत्राणामहं शशि। हूँ अदितिना बार पुत्रों मा विष्णु अने ज्योतियों मा प्रकाशमान सूर्य छु। वायु ना भेदों मा हूँ मरीची नामनो वायु अने नक्षत्रों मा चंद्रमा छु। वेदानां सामवेदोऽस्मि देवानामस्मि वासवः इन्द्रियाणां मनश्चास्मि भूतानामस्मि चेतना। वेदों मां सामवेद अर्थात पूर्ण समत्व अपावनार गीत छु। देवों मां एमनो अधिपति इंद्र छू अने इंद्रियोमा हूँ मन छू। कारण के मनना निग्रह द्वारा ज मने जानी शकाय छे तथा प्राणियोमा एमनी चेतना हूँ ज छू। रुद्राणां शंकरश्चास्मि वित्तेशो यक्ष रक्षसाम् वसूनां पावकश्चास्मि मेरुः शिखरिणामहम्। अग्यार रुद्रों मां हूँ शंकर छू। शंक वत्ता अर स शंकर एटले के शंकाओनी उपराम अवस्था मां हूँ छू। यक्ष तथा राक्षसों मां धन्नो स्वामी कुबेर हूँ छू। आठ वसु मां हूँ अग्नि अने शिखरो वाड़ाओ मां सुमेरु अर्थात शुभोनो मेल हूँ छू। एज सर्वोच्च शिखर छे न के कोई पहाड़ो। खरेखर तो आ बधा योग साधनाना प्रतीक छे यौगिक शब्दों छे। पुरोधसांच मुख्यम मां विद्धि पार्थ बृहस्पतिम् सेनानी नामहं स्कंदः सरसामस्मि सागरः। जिम्नाथी दैवी संपत्ति नो संचार थाय छे एवा नगर नी रक्षा करनारा पुरोहितों मा बृहस्पति मनेज समझ। अने हे पार्थ सेनापतियों मा हूँ स्वामी कार्तिकेय छु। कर्मनो त्यागज कार्तिक छे जेनाथी चराचर नो संहार प्रलय अने इष्टनी प्राप्ति थाय छे। जड़ाशयों मा समुद्र हूँ छु। महर्षीणां भृगुरहम् गिरामस्म्येकमक्षरम् यज्ञानां जपयज्ञोऽस्मि स्थावराणां हिमालयः। महर्षियोमां हूँ भृगु छू अने वाणीमां एक अक्षर ओंकार छू जे ब्रह्मनो द्योतक छे। बद्धा प्रकारना यज्ञोमां हूँ जप यज्ञ छू। यज्ञ परममां प्रवेश अपावनार आराधनानी विधि विशेषनु चित्रण छे। एनो सारांश छे स्वरूपनु स्मरण अने नामनो जप। बन्ने वाणीथी पर थई गया पछी नाम जरे यज्ञनी श्रेणीमां आवे छे त्या वाणीथी तेनो जप थई शकतो नथी। न तो ते स्मरणथी के न कंठथी जपी शकाय बल्कि ते श्वासमां जागृत थई जाय छे। मात्र सूरतने श्वासनी पासे लगाड़वाथी मनथी अविरत चालवू भारे पड़े छे। यज्ञनी श्रेणीवाला नामनो चढ़ाव उतार श्वास उपर निर्भर छे। एक क्रियात्मक छे स्थिर रहनाराओ स्थावरोमां हूँ हिमालय छू। शीतल सम अने अचल एकमात्र परमात्मा छे। जरे प्रलय थयो त्यारे मनु एज शिखरमां बंधाय गयो। अचल सम अने शांत ब्रह्मनो प्रलय नथी थतो ए ब्रह्मनी पकड़ हूँ छू। अश्वत्थः सर्ववृक्षाणां
देवर्षीणां च नारदः गंधर्वाणां चित्ररथः सिद्धानां कपिलो मुनिः। बदा वृक्षों मां हूँ अश्वत्थ छु, अश्व काल सुधी पण जेनी रहवानी बायधारी नौती आपी शकाती एवा ऊर्ध्व मूल मदह शाखम अश्वत्थ, ऊपर परमात्मा जेनु मूल छे, नीचे प्रकृति जेनी शाखाओ छे, एवो संसार एक वृक्ष छे, एने पीपळानी संज्ञा आपवामां आवी छे। सामान्य पीपळानु वृक्ष नहीं के पूजा करवा मांडे, आंग कहे छे के ते हूँ छू, अने देवर्षिओमां हूँ नारद छू। नाद रंध्रह स नारद, दैवी संपत्ति एटली सूक्ष्म थई गई के स्वरमां उठनारो ध्वनि नाद पकड़मां आवी जाय, एवी जागृति हूँ छू। गंधर्वोमां चित्ररथ हूँ छू, अर्थात गायन चिंतन करनारी प्रवृत्तिओमां जयरे स्वरूप चित्रित थवा मांडे ए अवस्था विशेष हूँ छू। सिद्धोमां हूँ कपिल मुनि छू, कायाज कपिल छे, इमां जयरे लगन लागी जाय ए ईश्वरीय संसारनी अवस्था हूँ छू। उच्चैः श्रवसमश्वानां विद्धि मामृतोद्भवम् ऐरावतं गजेन्द्राणां नराणां च नराधिपम्। घोड़ाओमां अमृतमांथी उत्पन्न थयेलो उच्चैः श्रवा नामनो घोड़ो हूँ छू। दुनियामां बधी वस्तु नाशवंत छे, आत्मा ज अजर अमर अमृत स्वरूप छे, आ अमृत स्वरूप थी जेनो संचार छे ए घोड़ो हूँ छू। घोड़ो गतिनु प्रतीक छे, आत्मतत्वने ग्रहण करवामां मन जारे ऊर्ध्व गति पकड़े छे अश्व जेवी, एवी गति हूँ छू। हाथीओमां ऐरावत नामनो हाथी हूँ छू। मनुष्योमां राजा मने जाण, वस्तुत महापुरुष ज राजा छे जेनी पासे कशानो अभाव नथी। आयुधानामहं वज्रम धेनूनामस्मि कामधु प्रजनश्चास्मि कंदर्पः सर्पाणामस्मि वासुकिः। शस्त्रों मां वज्र हूँ छू, गायों मां कामधेनु छू। कामधेनु कोई एवी गाय नथी जे दूधनी जगह मनपसंद वानगी पीरसती होय। ऋषिओ मां वशिष्ठनी पासे कामधेनु हती, वस्तुत गो इंद्रियो ने कहेवामां आवे छे। इंद्रियो परनु नियंत्रण ईष्टने वश राखनारमां जाणी शकाय छे। जेनी इंद्रियो ईश्वरने अनुरूप स्थिर थई जाय छे एना माटे एनी इंद्रियो कामधेनु बनी जाय छे। पछी तो जेम रामचरित मानसमां कह्युं छे, जो इच्छा करी हव मन माही हरि प्रसाद कछु दुर्लभ नाही। एना माटे कशुज दुर्लभ नथी रहतू। प्रजनन करनाराओमां नवीन परिस्थितिओने प्रगट करनारो हूँ छू। प्रजनन जेमां एक तो पुत्र बहार पैदा करवामां आवे छे, जगतमां रात दिवस पैदा थाय ज छे, उंदर कीड़ियो रात दिवस करे छे एवुं नहीं, परंतु एक स्थितिमांथी बीजी स्थिति पैदा थवी एनी वात छे। आ रीते वृत्तिओनू परिवर्तन थाय छे, ए परिवर्तित स्वरूप हूँ छू। सापोमां वासुकी हूँ छू। अनंतश्चास्मि नागानां वरुणो यादसामहं पितृणामर्यमा चास्मि यमः संयमतामहम्। नागोमा हूँ अनंत अर्थात शेषनाग छू। आम जोइए तो आ कोई सर्प नथी,
ગીતાના સમકાલીન પુસ્તક શ્રીમદ ભાગવતમાં આના સ્વરૂપની ચર્ચા છે કે આ પૃથ્વીથી 30,000 યોજનથી દૂર એ પરમાત્માની વૈષ્ણવી શક્તિ છે, જેના માથા પર પૃથ્વી સરસવના દાણાની જેમ ભાર રહિત તકેલી છે। એ યુગમાં યોજનનું માપ જે ગણાતું હોય તે ખરું, તેમ છતાં એ ઠીક ઠીક દૂર છે। ખરેખર તો આ આકર્ષણ શક્તિનું નિરૂપણ છે, વૈજ્ઞાનિકો જેને ઈથર કહે છે। ગ્રહ ઉપગ્રહ બધા જ આ શક્તિના આધારે ટકી રહ્યા છે। એ શૂન્યમાં ગ્રહોનો કોઈ ભાર પણ નથી। એ શક્તિએ સર્પની કુંડળીની જેમ બધા ગ્રહોને લપેટી લીધા છે। આ જ એ અનંત શક્તિ છે જેનાથી પૃથ્વી ધારણ કરી શકાય છે। શ્રી કૃષ્ણ કહે છે, આવી ઈશ્વરીય શક્તિ હું છું, જળચરોમાં એમનો અધિપતિ વરુણ હું છું, તથા પિતૃઓમાં આર્યમાં હું છું। અહિંસા, સત્ય, અસ્તેય, બ્રહ્મચર્ય અને અપરિગ્રહ 5 યમ છે। એના પાલનમાં આવનારા વિકારોને દૂર કરવા તે અરહ છે। વિકારોના શમનથી પિતૃ અર્થાત ભૂત સંસ્કાર તૃપ્ત થાય છે, નિવૃત્તિ પ્રદાન કરે છે। શાસન કરનારાઓમાં હું યમરાજ છું અર્થાત ઉપરયુક્ત યમોનો નિયામક છું। પ્રહલાદશ્ચાસ્મિ દૈત્યાનાં કાલઃ કલયતામહં મૃગાણાં ચ મૃગેન્દ્રોહં વૈનતેયશ્ચ પક્ષિણાં। હું દૈત્યોમાં પ્રહલાદ છું, પર આહલાદ, બીજાના માટે આહલાદ, પ્રેમ જ પ્રહલાદ છે। આસુરી સંપદમાં રહીને ઈશ્વર માટે આકર્ષણ વિકળતા શરૂ થાય છે, જેનાથી પરમપ્રભુના દર્શન થાય છે। આવો પ્રેમોલ્લાસ હું છું, ગણતરી કરનારાઓમાં હું સમય છું। 1, 2, 3, 4 એવી ગણતરી કે ક્ષણ, ઘડી, દિવસ, પક્ષ, માસ વગેરે નહીં, પણ ઈશ્વરના સ્મરણમાં જોડાયેલો સમય હું છું। ત્યાં સુધી કે જાગત મેં સુમિરન કરે, સોવત મેં લવલાય, અવિરત ચિંતનમાં સમય હું છું। પશુઓમાં મૃગરાજ, યોગી પણ મૃવતગ અર્થાત યોગરૂપી જંગલમાં રહેનારો છે, તથા પક્ષીઓમાં ગરુડ હું છું। જ્ઞાન જ ગરુડ છે। જ્યારે ઈશ્વરીય અનુભૂતિ આવવા માંડે ત્યારે આ મન પોતાના આરાધ્ય ભગવાનનું વાહન બની જાય છે, અને જ્યારે આ મન શંકાથી ભરેલું હોય છે ત્યારે સર્પ હોય છે, ડંખ દેતું રહે છે, યોનિઓમાં ફેંકે છે। ગરુડ વિષ્ણુનું વાહન છે, જે સત્તા વિશ્વમાં અણુરૂપથી સંચારિત છે। જ્ઞાનથી જોડાયેલું મન એને પોતાનામાં ધારણ કરી લે છે, એનું વાહક બની જાય છે। શ્રી કૃષ્ણ કહે છે, ઈષ્ટને ધારણ કરનારું મન હું છું। પવન પવતામસ્મિ રામ શસ્ત્રભૃતામહં જશાણાં મકરશ્ચાસ્મિ સ્રોતસામસ્મિ જાહ્નવી। પવિત્ર કરનારાઓમાં હું વાયુ છું, શસ્ત્ર ધારકોમાં હું રામ છું। રમંતિ યોગિનઃ યસ્મિન સ રામઃ, યોગી કોનામાં રમણ કરે છે? અનુભવમાં। ઈશ્વર ઈશ્વરરૂપમાં જેનો નિર્દેશ કરે છે તેમાં યોગી મગ્ન બને છે। આ જાગૃતિનું નામ રામ છે, અને એ જાગૃતિ હું છું। માછલીઓમાં મગર તથા નદીઓમાં ગંગા હું છું। સર્ગાણામાદિરંતશ્ચ મધ્યંચૈવાહમર્જુન અધ્યાત્મવિદ્યા વિદ્યાનાં વાદઃ પ્રવદતામહં।
हे अर्जुन, सृष्टिना आदि अंत अने मध्य हूँ छू। विद्याओं में आध्यात्म विद्या हूँ छू। जे आत्मानु आधिपत्य अपावे ए विद्या हूँ छू। संसार में मोटा भागना प्राणी मोह मायाना आधिपत्य में छे। राग द्वेष काल कर्म स्वभाव अने गुणोथी प्रेरित छे। इमना आधिपत्य माथी मुक्त करीने आत्माना आधिपत्य में लई जनारी विद्या हूँ छू। एने अध्यात्म विद्या कहेवामां आवे छे। परस्पर थनारा विवाद में ब्रह्मचर्चा में जे निर्णायक छे एवी वार्ता हूँ छू। बाकीना निर्णय तो अनिर्णित होय छे। अक्षराणामकारोऽस्मि द्वंद्व सामासिकस्य च अहमेवाक्षय कालो धाताहं विश्वतो मुखः। हूँ अक्षरों में अकार ओंकार तथा समासों में द्वंद्व नामनो समास छू। अक्षय काल हूँ छू। काल सदैव परिवर्तनशील छे, परंतु ते समय जे अक्षय अजर अमर परमात्मा में प्रवेश अपावे छे ए अवस्था हूँ छू। विराट स्वरूप अर्थात सर्वत्र व्याप्त बधानु धारण पोषण करनारो पण हूँ ज छू। मृत्युः सर्वहरश्चाहम् उद्भवश्च भविष्यताम् कीर्ति श्रीर्वाक्च नारीणाम् स्मृतिर्मेधाधृतिः क्षमा। हूँ बधारो नाश करनार मृत्यु अने आगळ थनाराओनी उत्पत्तिनुं कारण छू। स्त्रीओमां हूँ यश शक्ति वाकपटुता स्मृति मेधा अर्थात बुद्धि धैर्य अने क्षमा छू। योगेश्वर श्रीकृष्णना कहवा अनुसार द्वाविमौ पुरुषौ लोके क्षरक्ष्वाक्षर एवच। पुरुषना बेज प्रकार छे, क्षर अने अक्षर। तमाम प्राणियों वगैरेनी उत्पत्ति अने नाशवाला आ शरीर क्षर पुरुष छे। तेने नर मादा पुरुष अथवा कोई पण नाम थी दर्शावाय। श्रीकृष्णना शब्दों में पुरुष ज छे। बीजो छे अक्षर पुरुष, जे कुटस्थ चित्तना स्थिर काल में जोवा मळे छे। अहीं पण बुद्धि वगैरे स्त्रीओना ज गुण बतावाया छे। शुं आ बधा सद्गुणोनी आवश्यकता पुरुषों माटे नथी? कोण एवो पुरुष छे जे श्रीमान कीर्तिवान वक्ता स्मरण शक्ति संपन्न मेधावी धैर्यवान अने क्षमावान बनवा नथी मागतो? बौद्धिक स्तर पर नवड़ा छोकराओमां आ गुणोनो विकास करवा माटे माता पिता भणवा सिवायनी पण व्यवस्था करे छे। अहीं कहे छे कि आ लक्षण मात्र स्त्रीओमां ज जोवा मळे छे। आथी तमे विचारी जुओ कि स्त्री कोण छे? वस्तुत तमारा हृदयनी प्रवृत्ति ज नारी छे। एनामां आ गुणोनो संचार थवो जोईए। आ गुणों ने अपनावा ए स्त्रीओ अने पुरुषो तमाम माटे उपयोगी छे। बृहत् साम तथा सामना गायत्री छंद सामहम् मासानां मार्गशीर्षोहम् ऋतूनां कुसुमाकरः। गावा योग्य श्रुतियोमां हूँ बृहत् साम अर्थात बृहत्थ युक्त समत्व आपनारू गायन छू। अर्थात आवी जागृति हूँ छू। छंदोमां गायत्री छंद हूँ छू। गायत्री कोई मंत्र नथी जेने वाँचवाथी मुक्ति मळती होय, सिवाय के एक समर्पणात्मक छंद छे। त्रण वार विचलित थया बाद ऋषि विश्वामित्रे पोताने इष्ट प्रति समर्पित करता कहूं, ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि
दियो यो नः प्रचोदयात्। अर्थात भूह भुवह अने स्वह त्रणे लोकमा तत्वरूपथी फैलायेला हे देव आपज वरेण्य छो। अमने एवी बुद्धि आपो कि अमे एवो निश्चय करिए कि अमने लक्ष्यनी प्राप्ति थाय। आ एकमात्र प्रार्थना छे। साधक पोतानी बुद्धि थी यथार्थ निर्णय नथी लई शकतो कि क्या साचो छू अने क्या खोटो। एनी आ समर्पित प्रार्थना हूँ छू जेमा चौक्कस कल्याण छे कारण के ते मारो आश्रित बन्यो छे। महिनाओमां हे अर्जुन शीर्षस्थ मार्ग टोचनो मार्ग हूँ छू अने सदाय हरियाली होय एवी ऋतु हृदयनी एवी अवस्था पण हूँ छू। द्यूतं छलयतामस्मि तेजस्तेजस्विनामहं जयोस्मि व्यवसायोस्मि सत्वं सत्ववतामहं। तेजस्वी पुरुषोनु तेज हूँ छु। जुगारमा कपट करनारनु कपट हूँ छु। त्यारे तो सारू छे जुगार रमिए एमा कळ बळ छळ करिए त्या भगवान छे। नहीं आवू कहीं नथी। आ प्रकृति ज एक जुगार छे एज छेतरपिंडी छे। आ प्रकृतिना द्वंद्वमांथी निकळवा माटे देखाड़ो छोड़ीने छुपाईने गुप्त रीते भजन करवू पण कपट छे। आम तो ते छल नथी परंतु बचाव माटे आवश्यक छे। जड़ भरतनी जेम उन्मत आंधळा बहरा अने बोबड़ानी जेम हृदय थी जाणवा छता पण बहार थी एवा रहे जाणवा छता अजाण होय सांभळवा छता न सांभळे जोवा छता पण न जुवे छुपाईने ज भजवानुं विधान छे। त्यारे साधक प्रकृति पुरुषना जुगारमांथी पार उतरे छे। जीतनाराओनो विजय पण हूँ ज छू अने व्यवसायीओनो निश्चय जे अंगे भगवान बीजा अध्यायना 41मा श्लोकमां कही गया छे। आ योगमां निश्चयात्मक क्रिया एक छे बुद्धि एक ज छे दिशा एक ज छे एवी क्रियात्मक बुद्धि हूँ छू। सात्विक पुरुषोनुं तेज अने ओजस हूँ छू। वृष्णीनां वासुदेवोऽस्मि पांडवानां धनंजयः मुनीनामप्यहं व्यासः कवीनामुशना कविः। वृष्णी वंशमां हूँ वासुदेव अर्थात सर्वत्र वास करवा वाळो देव छू। पांडवोमां हूँ धनंजय छू। पुण्य ज पांडु छे अने आत्मानी संपत्ति ज स्थिर संपत्ति छे। पुण्यथी प्रेराईने आत्मिक संपत्ति प्राप्त करवा वाळो धनंजय हूँ छू। मुनियोमां व्यास हूँ छू। परंतत्व व्यक्त करवानी जेनामां क्षमता छे ते मुनि हूँ छू। कवियोमां उष्णा अर्थात तेमां प्रवेश करावनार काव्यकार हूँ छू। दण्डोदमयतामस्मि नीतिरस्मि जिगीषतां मौनं चैवास्मि गुह्यानां ज्ञानं ज्ञानवतामहम्। दमन करनाराओमां दमननी शक्ति हूँ छू। जीतनी इच्छा करनारमां नीति हूँ छू। गुप्त राखवा पात्र भावोमां मौन हूँ छू अने ज्ञानियोमां साक्षात्कार करावानी जानकारी पूर्ण ज्ञान हूँ छू। यच्चापि सर्वभूतानां बीजं तदहमर्जुन न तदस्ति विना यत्स्यान् मया भूतं चराचरम्। हे अर्जुन
तमाम प्राणियों ने उत्पत्ति नु कारण हूँ छू, कारण के मारा थी रहित होय एवं चर के अचर कोई पण प्राणी नथी, हूँ सर्वव्याप्त छू, बधा मारा थकी छे। नाम तोस्ति मम दिव्यानां विभूतीनां परंतप, एष तु देशतः प्रोक्तो विभूतेर्विस्तरो मया। हे परमतप अर्जुन, मारी दिव्य विभूतियों नो अंत नथी, मारी विभूतियों नो विस्तार मैं संक्षेप में कहो, वास्तव में तो ए विभूतियों अनंत छे। आ अध्याय में अमुक विभूतियों नुं ज स्पष्टीकरण करवामां आव्युं छे, कारण के आगला अध्याय में अर्जुन आ सर्वने जोवा चाहे छे, कारण के प्रत्यक्ष दर्शन थी ज विभूतियों समझ में आवे छे। विचारधारा समझवा माटे आनाथी थोड़ो अर्थ आपवामां आव्यो छे। यद्यद् विभूतिमत्सत्वं श्रीमदूर्जितमेव वा तत्तदेवावगच्छत्वं मम तेजोंश संभवम्। जे जे ऐश्वर्य युक्त, कांति युक्त अने शक्ति युक्त वस्तुओ छे, ते वस्तु ने तू मारा तेजना एक अंश मात्र थी उत्पन्न थयेली जान। अथवा बहुनैतेन किं ज्ञातेन तवार्जुन विष्टभ्याहमिदं कृत्स्नम् एकांशेन स्थितो जगत्। अथवा हे अर्जुन, बहु जाणवानुं प्रयोजन शुं छे, हूँ एक अंश मात्र थी आ संपूर्ण जगत ने धारण करी रह्यो छूं। उक्त विभूतियोंना वर्णन नुं तात्पर्य ए नथी कि तमे के अर्जुन आ बधी वस्तुओंनी पूजा करवा लागो, परंतु श्री कृष्णनो आशय केवल एटलो ज छे कि आ सर्व तरफथी श्रद्धा समेटीने ए अविनाशी परमात्मामां लगावो। आटलू करवाथी ज एनुं कर्तव्य पूर्ण थई जाय छे। निष्कर्ष। आ अध्याय में श्री कृष्णए कहू, हे अर्जुन, हूं तने फरीवार उपदेश करीश, कारण के तू मने अतिशय प्रिय छे। पहला कही चुक्या छे, छता फरी कहवा मागे छे, कारण के पूर्ती पर्यंत सद्गुरु ने सांभळवानी आवश्यकता रहे छे। मारी उत्पत्ति ने देवताओं के महर्षिगण जाणता नथी, कारण के हूँ तेओना पण आदिकारण रूप छू, कारण के अव्यक्त स्थिति पछीनी सार्वभौम अवस्था ने ए जाने छे जे ज्ञानी थई चुक्या छे, जे मने अजन्मा अनादि अने सर्वलोकोना महान ईश्वरना साक्षात्कार सहित जाने छे, एज ज्ञानी छे। बुद्धि, ज्ञान, असम्मूढ़ता, इंद्रियोनु दमन, मननु शमन, संतोष, तप, दान अने कीर्तिनो भाव अर्थात दैवी संपत्तिना उक्त लक्षणों मारी देण छे। सात महर्षियों अर्थात योगनी सात भूमिकाओ तेनाथी पण पहला थनार तेने अनुरूप अंतकरण चतुष्टय अने तेने अनुकूल मन जे स्वयंभू छे, स्वयं रचयिता छे, आ बधाय जे मारामां भाववाळा लगन अने श्रद्धावाळा छे, आ संसारमां तमाम जेनी प्रजा छे ते सर्वे मारा थी ज उत्पन्न थयेल छे, अर्थात साधना वाली प्रवृत्तिओ ज मारी प्रजा छे, तेनी उत्पत्ति पोताना थी नहीं गुरु थी थाय छे। जे उपरनी मारी विभूतिओने साक्षात जाणी ले छे ते निशंक मारामां एकात्म भावथी प्रवेश पामवा योग्य छे। हे अर्जुन, सर्वनी उत्पत्तिनुं कारण हूँ ज छूं एवुं जे श्रद्धाथी जाणी ले छे ते अनन्य भावथी मारू चिंतन करे छे, निरंतर मारामां मन बुद्धि अने प्राणोने लगावनार होय छे,
आपसमां मारू गुण चिंतन अने मारामां ज रमण करे छे। एवा निरंतर मराथी जोड़ायेला पुरुषोने हूँ योग में प्रवेश करावनारी बुद्धि प्रदान करू छू। आ पण मारी ज देण छे। भगवान केवी रीते बुद्धि योग आपे छे? तो कहे छे, हे अर्जुन, आत्मभावस्थ तेना आत्मामां जागृत थईने रहू छू अने तेना हृदयमां अज्ञानथी उत्पन्न थयेल अंधकारने ज्ञान रूपी दीपकथी नष्ट करू छू। अर्जुने प्रश्न कर्यो कि हे भगवान, आप ज परम पवित्र सनातन दिव्य अनादि अने सर्वत्र व्याप्त छो एवं महर्षिओ कहे छे, तथा वर्तमान में नारद देवल व्यास अने आप पोते पण एमज कहो छो, ए सत्य छे कि आपने देवताओं के दानवो जाणता नथी। आप स्वयं जेने जणावो एज आपने जाणी शके छे। आपनी विभूतिओ कहवा माटे आप एकमात्र समर्थ छो। आथी हे जनार्दन, आप आपनी विभूतिओ विस्तारथी कहो। पूर्ति पर्यंत इष्ट द्वारा ज सांभळवानी उत्कंठा रहेवी जोईए। आगळ इष्टना अंतरालमां शुं छे तेने साधक शुं जाणे? आ विषे योगेश्वर श्री कृष्णए एक एक करीने पोतानी 81 विभूतिओना लक्षण संक्षेपमां जणाव्या, जेमांथी केटलीक तो योग साधनामां प्रवेश करवानी साथे मळवा पात्र अंतरंग विभूतिओनुं चित्रण छे, अने केटलीक तो तेज अने ऐश्वर्ययुक्त वस्तु छे। ते सर्व मारा तेजना अंश मात्रमां स्थित छे। वास्तवमां मारी विभूतिओ अपार छे। आम कहीने योगेश्वरे आ अध्याय पूरो कर्यो। आ अध्यायमां श्री कृष्णए पोतानी विभूतिओ अंगेनी मात्र बौद्धिक जानकारी ज आपी छे, जेथी अर्जुननी श्रद्धा बधी बाजूथी समेटाई जईने एक इष्टमां ज लागी जाय। परंतु बंधुओ, बधुं ज सांभळी लईने अने वाळनी खाल काढीने समझी लीधा पछी पण तेने जाणवानुं बाकी रहे छे। आ क्रियात्मक पथ छे। आखा अध्यायमां योगेश्वरनी विभूतिओनुं ज वर्णन छे। आथी ओम तत्सदिति श्रीमद भगवद गीता सुपनिषत्सु ब्रह्म विद्याया योग शास्त्रे श्री कृष्णार्जुन संवादे विभूति वर्णन नाम दसमोध्यायः। आ रीते श्रीमद भगवद गीता रूपी उपनिषद अने ब्रह्म विद्या तथा योग शास्त्र रूप श्री कृष्ण अने अर्जुन ना संवाद मा विभूति वर्णन नामनो 10मो अध्याय पूर्ण थाय छे। इति श्रीमद् परमहंस परमानंदस्य शिष्य स्वामी अड़गड़ानंद कृते श्रीमद् भगवद गीतायाः यथार्थ गीता भाष्ये विभूति वर्णन नाम 10मोध्यायः। आ रीते श्रीमद् परमहंस परमानंद जी ना शिष्य स्वामी अड़गड़ानंद कृत श्रीमद् भगवद गीता ना भाष्य यथार्थ गीता मा विभूति वर्णन नामनो 10मो अध्याय पूर्ण थाय छे। हरिओम तत्सत्।